अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज मैं टेक्निकल सॉल्यूशन में आपको ये गाइड करना चाहूँगा कि अक्सर सेल फ़ोन के अंदर आपको प्रॉब्लम महसूस होती होगी कि किसी की कॉल आ रही है तो आपको आवाज़ उसमें सुनने में दुश्वारी हो रही होती है, जबकि आपकी आवाज़ सामने वाले को बिल्कुल क्लियर जा रही होती है। तो इसमें क्या प्रॉब्लम होती है और फिर आप परेशान होके आप मोबाइल हार्डवेयर वाले के पास जाते हैं और उसको अपना मोबाइल देते हैं सर्विसिंग के लिए, या समटाइम ऐसा होता है कि आप अपना स्पीकर फ़ोन भी चेंज करवाते हैं, जिस पे आपको काफ़ी कॉस्ट और ख़र्चा आ जाता है। तो इसके लिए मैं आपको एक सिंपल ट्रबल शूटिंग बताता हूँ, जिससे आपका 80% जो है वो साउंड जो है आपकी इम्प्रूव हो जाती है। ये एक फ़ोन है, इसमें प्रॉब्लम ये आई है जब कोई कॉल आती है तो नॉइज़ बहुत कम आती है। अब इसमें मैं बताता चलूँ कि ये आप देख रहे हैं, इसका ये स्पीकर फ़ोन है। ये ब्लॉक हो जाता है जब सम टाइम आप इसको यूज़ करते हैं, इसमें चोकिंग हो जाती है, मिट्टी, डस्ट वगैरह से ये ब्लॉक हो जाता है। तो इसको सही करने के लिए आपके पास ओल्ड टीथ ब्रश होते हैं, जो घर में इस्तेमालशुदा ब्रश होते हैं, उससे आप इसको स्लाइडली अगर आप क्लीन करेंगे, ये देखें, तो इसमें से डस्ट निकलती है। ये आप देख सकते हैं कि ये काफ़ी इससे डस्ट वगैरह के पार्ट्स ज़रात जो हैं वो इसमें से अच्छी तरह इसको साफ़ करने से मूव हो गए हैं। ये देखें, थोड़ा सा आपको क्लियरिटी नज़र आ रही होगी। काफ़ी क्लियर हो गया, बीच में जो डस्ट भरी हुई थी। इसी तरह ये आपके स्पीकर फ़ोन होते हैं, इसको भी ब्रश की मदद से साफ़ कर लीजिए। ये है कि इसको बहुत ज़्यादा फोर्सफुली साफ़ नहीं करना है, क्योंकि इसके अंदर भी एक सॉफ्ट फॉर्मिक मटेरियल लगा हुआ होता है, तो उसको डैमेज नहीं करना है। जस्ट ये है कि आपके ये जो होल्स हैं, ये इसके अंदर जो डस्ट है वो इसको रिमूव कर लिया। और ये आपका इसके बाद अभी चेक करते हैं इसको। हेलो, Hello? Hello? हेलो। Hello? Hello? तो नाज़रीन, ये आप देख सकते हैं कि ये इसका क्लियर हो गया है, आवाज़ माशाल्लाह से क्लियर हो गई है, काफ़ी सही आ रही है। तो अगर आपको मेरी वीडियो लाइक करिएगा, अगर आपको पसंद आ रही है तो काइंडली मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, और कमेंट्स में कोई भी इस मोबाइल से मुताल्लिक़ अगर कोई मसला आपको आ रहा है तो मुझसे ज़रूर पूछिएगा, ताकि मैं उसका आपको ट्रबल शूटिंग बता सकूँ।